Hey guys, Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel. I hope guys that you all will be fine. And guys, after a long time I am here with another video. Guys, I am so sorry, ना ही मैं रमज़ान में कोई वीडियो बना पाई और ना ही मैं ईद में कोई वीडियो बना पाई। लेकिन मुझे चाहिए था कि मैं रमज़ान में काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बनाती, मगर मैं रमज़ान में नहीं बना पाई थी प्रोग्राम्स की वजह से, फैमिली प्रोग्राम्स की वजह से। सो सॉरी गाइस। लेकिन गाइस, आज जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ ये तरह से मैंने रमज़ान में ही बनानी थी, लेकिन जिस तरह की गर्मी है आई थिंक ये इन्हीं दिनों में गुड रहेगी। तो गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ मिंट मार्गरेटा। सो लेट्स स्टार्ट इट। और मिंट मार्गरेटा बनाने के लिए गाइस हमें बहुत ही थोड़े इंग्रेडिएंट्स चाहिए, वो आपको मैं बता देती हूँ। आप कोई सी भी सॉफ्ट क्रीम ले लें एंड उसके अलावा हमें पुदीने के पत्ते चाहिए, थोड़ा सा हमें सॉल्ट चाहिए और हमें थोड़ा सा लेमन जूस चाहिए एंड आइस चाहिए। सो ओके गाइस, अपनी वीडियो स्टार्ट करने के लिए, अपनी वीडियो की मिंट मार्गरेटा बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसके अंदर पुदीने के पत्ते। बहुत ज़्यादा नहीं डालने आपने मिंट के पत्ते। एंड इसके अलावा मैं गाइस दो ग्लास बनाने जा रही हूँ मिंट मार्गरेटा ड्रिंक। एंड इसके लिए मैंने 1 टेबल स्पून लेमन जूस लिया है। इसके अलावा हम थोड़ा सा इसके अंदर सॉल्ट डालेंगे। गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप कोई सी भी सॉफ्ट क्रीम ले सकते हैं, इसलिए मैं इसके लिए स्प्राइट डाल देती हूँ। और गाइस, सॉफ्ट क्रीम डालने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे आइस क्यूब। अब इसे हम ब्लेंड करेंगे। ओके गाइस, अब आप देख सकते हैं कि इसे मैंने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया है। अब हम इसे ग्लासेस में डालकर सर्व करते हैं। ओके सो गाइस, अब आप देख सकते हैं कि हमारा मिंट मार्गरेटा अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है। एंड गाइस, मैंने इसे टेस्ट किया है, सीरियसली बहुत ही ठंडा सा और मज़े की, मुझे बहुत ही ठंडी सी और टेस्टी सी फीलिंग आई है मुझे। एंड आई लाइक इट वेरी मच। I hope you like this video. If you like this video, please share, like and subscribe my channel. And don't forget to subscribe guys. Again I ask you, so subscribe my channel. और अगर नहीं किया तो I tell you कि करें। So okay guys, कमेंट डाउन बिलो कि आपको कैसी लगी ये वीडियो आज की मेरी। एंड इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अगर आप मेरी इस वीडियो को लाइक करेंगे तो ज़्यादा जल्दी मुलाकात होगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।